सोचो, आपने 4K में वीडियो शूट किया, लाइटिंग भी अच्छी की, बट ऑडियो के चक्कर में लोग स्किप कर दे रहे हैं। ट्रूथ ये है कि लोग बेड वीडियोस को देख लेंगे बट खराब ऑडियो को कभी देखेंगे नहीं वो लोग। आज की वीडियो में हम सीखेंगे खराब ऑडियो और अच्छा ऑडियो किस टाइप से होता है, खराब ऑडियो में क्या है और अच्छा ऑडियो में क्या है, एसएफएक्स, उसेस, ट्रांजिशंस जैसे ऑडियो साउंड इफेक्ट्स यूज़ करेंगे हम और समझेंगे इसका फंडामेंटल्स। हेलो, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल जिस सिनेमैक हेयर। आज हम सीखेंगे ऑडियो के बारे में और फंडामेंटल्स जानेंगे, स्पेशली ऑडियो से रिलेटेड हर चीज़ें, क्योंकि आपके वीडियोज़ में ऑडियो अच्छी नहीं आई तो वीडियो पूरा ख़राब हो जाएगा टोटली। तो इसको समझते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, द फर्स्ट वन इज़ द फंडामेंटल्स ऑफ साउंड। इसमें तीन चीज़ें होती है, म्यूजिक होती है, वॉइस ओवर होती है और एसएफएक्स होती है, जो तीनों मिलके एक अच्छा कॉम्बिनेशन बनती है। वॉइस ओवर एक होती है कि जो आर्ट होती है, डायलॉग्स होती है, उसको क्लियर रखना है आपको, ना नॉइज़ होना ही नहीं चाहिए इसमें, एकदम क्लियर एंड कट होनी चाहिए, थोड़ा सा भी नॉइज़ नहीं होना चाहिए, एकदम एक्यूरेट, प्लेन, स्मूथ होना चाहिए। आपका वॉइस ओवर अच्छा रहेगा तो वीडियोज़ में जान भी आएगी आपके वीडियोज़ में। द रूल इज़ नॉइज़ फ्री होना चाहिए, प्रॉपर इक्वलाइज़र होना चाहिए, नो हार्श रिवर्ब, बिफोर एंड आफ्टर। आप हमेशा देखो ये चीज़ को। म्यूज़िक इमोशन क्रिएट करता है, गलत वीडियो पे गलत म्यूज़िक लगा दोगे तो वो वीडियो ख़राब हो जाएगा। तो वीडियो को रिलेट करते करते आपको म्यूज़िक लगाना है, अच्छे इक्वलाइज़र पे लगाना है, अच्छे ट्यून पे लगाना है, अच्छे वाली जोनर पे जानी है। आपको हमेशा याद रखना पड़ेगा कि लो वॉल्यूम रखो और वो बैकग्राउंड म्यूज़िक के साथ वो मैच ना करे, डायलॉग के साथ वो मैच ना करे, फाइट ना करे। एक लेवल सेट करना पड़ता है आपको, इक्वलाइज़र के साथ खेलना पड़ेगा। फिर आती है एसएफएक्स, साउंड्स, जो साउंड इफेक्ट्स होती हैं, ये वीडियोस को थोड़ा सा लुक देते हैं, एक नरिशेस करते हैं। तो इसमें बहुत सारी चीज़ आती हैं, जैसे फर्स्ट ऑफ ऑल रियल साउंड्स। जैसे रियल साउंड्स में आपको क्या आएगा, डोर क्लोज, फुट स्टेप्स, क्लिक्स, बहुत सारी चीज़ें आएंगी। उसके बाद आती है फॉली साउंड। फॉली साउंड में होता है क्या कि आप क्रिएट करते हो कुछ भी चीज़ों को, जैसे कि आपके पास पेपर रसल है, क्लॉथ मूवमेंट है। टेक्सचर साउंड होता है कि जब भी आप कोई वीडियो शूट कर रहे हो, मतलब आप रूम को एक सीन क्रिएट कर लो, समझ लो, तो रूम में थोड़ी सी तो नॉइज़ आएगी ना, उसको बोलते हैं टेक्सचर साउंड। थोड़ा सा क्रिएट करना और डालना कि आदमी को पता भी ना चले, बट वो लगे नेचुरल है। अभी हम लोग समझेंगे साउंड इफेक्ट्स कैसे यूज़ करना है। हर साउंड इफेक्ट्स हर चीज़ में अच्छा नहीं लगता है, पर्टिकुलर थिंग में पर्टिकुलर चीज़ें अच्छी लगती है। हर चीज़ आप उसको रिपीट कर दोगे, ये मैच नहीं करेगा। इंटरटेनमेंट कंटेंट में उसे पॉप, राइजर, इम्पैक्ट, यहाँ पे थोड़ा सा फास्ट और लाउड थोड़ा सा अलाउड है। उसके बाद आती है एक्सप्लेनर वीडियोस, सॉफ्ट उस, सबटाइल क्लिक्स, मिनिमल ट्रांजिशंस। यहाँ पे फोकस क्लैरिटी पे होती है, ड्रामा पे नहीं होती है, क्योंकि ये एक्सप्लेनर वीडियो आप समझा रहे हो तो आप ज़्यादा वॉल्यूम अप नहीं कर सकते, आपको लिटिल बिट रखना पड़ेगा लो। अब आती है सिनेमैटिक वीडियोस में डीप हिट्स, एटमॉस्फेयर्स, रिवर्स राइजर्स, लो फ्रीक्वेंसी इम्पैक्ट्स। यहाँ लेस मोर इज अप्लाई होता है, मतलब जितना कम रखो उतना अच्छा, बट थोड़ा सा लेवल ऑफ वॉल्यूम हाई रखना। आप लोग बड़ी गलती करते हैं कॉमन साउंड इफेक्ट्स में, जैसे उसेस को, ट्रांजिशन को रिपीट करना, बार बार रिपीट करना, क्लाउड्स में रखना, वैसा मत करना। अंडरस्टैंडिंग द थीम ऑफ योर वीडियोज़। साउंड चूज करने से पहले अपने आप से पूछो एक बार कि मैं इसमें क्या साउंड यूज़ कर सकता हूँ, कौन सा म्यूजिक यूज़ कर सकता हूँ, क्योंकि आप कौन सा थीम पे जा रहे हो। आजकल बहुत सारे थीम्स आ गई हैं, जनरेशन बढ़ रही है, रेटिंग लेवल हाई हो रही है, तो आपको खुद से पूछना पड़ेगा कि इस वीडियो में ये सही है, ये सही है, ये सही है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने पूछना ये चीज़। फर्स्ट इज जेनजी, मॉडर्न थीम्स, फास्ट उसेस, डिजिटल ग्लिचेस, पंची बीट्स। और एक आती है विंटेज थीम लुक, ये थोड़ा सा 90s के लुक में रहता है बट थोड़ा सा स्मूथ रहता है। तो याद रखो, ख़राब ऑडियो स्किप, अच्छा ऑडियो करेक्शन। वॉइस, म्यूजिक, साउंड इफेक्ट्स, सब तीनों कॉम्बिनेशन अच्छा रहेगा तो आप प्रोफेशनल अच्छा एडिटर बन जाओगे और आपका वीडियोस अच्छे लुकिंग मैनर में हो जाएंगे। अगर आपको साउंड इफेक्ट्स कहीं नहीं मिल रहा है तो आप 2-3 वेबसाइट से, मेरे यहाँ पे आ रही होगी, उसमें आप क्लिक करो, आपको साउंड इफेक्ट्स फ्री में मिल जाएगी। अगर आपके वीडियो पसंद आई तो लाइक और कमेंट ज़रूर करना और सब्सक्राइब भी करना और दोस्तों को अपने भेजना। और मैं नेक्स्ट वीडियो में अपलिफ्टिंग के बारे में बताऊँगा कैसे करना है उसको। सो इस वीडियो को प्यार दो यार। मिलते हैं दूसरे वीडियो में। बाय बाय।